हाय लवलीज़। जो भी लोग वेट लॉस की जर्नी पे हैं उनके लिए यमी सी डिश। सबसे पहले आपने एक पैन में घी गर्म करना है, उसके अंदर प्याज ऐड करने हैं एंड उसके अंदर टमाटर ऐड करने हैं। मिक्स इट वेल। उसके अंदर ऐड करें थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा नमक, थोड़े से स्पाइसेस के लिए आप भुना हुआ जीरा, काली मिर्च ऐसी चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं एज़ पर योर टेस्ट। एंड देन जस्ट ऐड 2 और 3 स्पून्स ऑफ वाटर और इसको छोड़ दें फॉर 1 मिनट। आफ्टर 1 मिनट आपका ये जो रेडी है उसके अंदर आप स्प्राउट्स ऐड करें, फ्रेश स्प्राउट्स, एंड मिक्स इट वेल। इसको मिक्स करने के बाद में हम छोड़ देंगे इसको 1 से 2 मिनट के लिए एंड द यम्मी डिश इज़ रेडी। फॉलो फॉर मोर। बाय।